शुतुरमुर्ग दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी है। शुतुरमुर्ग उड़ नहीं सकता, लेकिन यह बहुत तेजी से दौड़ सकता है, लगभग 70 किलोमीटर प्रति घंटा। इसके पैर बहुत मजबूत होते हैं। शुतुरमुर्ग का एक किक एक शेर को भी घायल कर सकती है। इसके पंख बड़े होते हैं, लेकिन उड़ान के लिए नहीं। ये पंख शरीर को ठंडा रखने में मदद करते हैं। शुतुरमुर्ग का एक अंडा लगभग 1.4 किलोग्राम का होता है। इसका अंडा दुनिया का सबसे बड़ा अंडा माना जाता है। शुतुरमुर्ग की आंखें बहुत बड़ी होती हैं। यह पक्षी साफ और तेज दृष्टि रखता है। इसके पास मजबूत और धारदार चोंच होती है।